नमस्कार दोस्तों। आज का ये वीडियो काफ़ी ख़ास होने वाला है क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए एक माइक्रोफ़ोन लेकर आया हूँ। जो माइक्रोफ़ोन मैंने अमेज़न से मंगाया है। दोस्तों, मैं जब वीडियो बनाता था तो मुझे काफ़ी प्रॉब्लम्स होती थी ऑडियो से रिलेटेड। चूँकि ऐसा होता है कि मोबाइल में जब हम किसी भी वीडियो को रिकॉर्ड करते हैं, जब डिस्टेंस होता है तो जो साउंड है, जो ऑडियो है, वो डिस्टेंस होने की वजह से काफ़ी कम आता है। वैसे अभी जो आप साउंड सुन रहे हैं, तो अभी मैंने कोई माइक्रोफोन का यूज़ किया नहीं है, लेकिन जब मैं इसको अभी अनबॉक्स करूँगा, अमेज़न से मैंने एक माइक्रोफोन मंगाया है। जब मैं इसको अनबॉक्स करूँगा, अनबॉक्स करने के बाद में मैं आपको इसका जो है टेस्ट करके दिखाऊँगा, इसका ऑडियो क्वालिटी कैसा है। और चूँकि मैंने दोस्तों यूट्यूब पे काफ़ी वीडियोज़ देखे हैं, जो कई सारे जो मेरे फ्रेंड्स हैं जो यूट्यूब पे काम करते हैं, उन्होंने भी जो है माइक्रोफ़ोन ले रखे हैं, तो उनका भी मैंने माइक्रोफ़ोन देखा है। तो काफ़ी सर्च करने के बाद में, रिसर्च करने के बाद में मैंने जो है ये अमेज़न से ये प्रोडक्ट मैंने मंगाया है। वैसे दोस्तों, प्रोडक्ट्स मैंने बहुत सारे मंगाए हैं अमेज़न से, तो अलग अलग वीडियोज़ में आपको अलग अलग प्रोडक्ट्स के बारे में बताऊँगा। फ़िलहाल जो है मैं आइए आप लोगों को इस माइक्रोफ़ोन के बारे में बताता हूँ, इसको अनबॉक्स करता हूँ। तो सबसे पहले इसको ऐसा करते हैं, इसको हम अनबॉक्स कर लेते हैं। तो ये रहा दोस्तों बोया का DY-M1 माइक्रोफोन, जो मैंने अमेज़न से मंगाया है। और इस बॉक्स से जो है अभी एक ये निकला, और इसका एक बिल है, और ये इसका ये बॉक्स है, जहाँ पे आप देख पा रहे हैं लिखा हुआ है बोया DY-M1। तो ऐसा करते हैं, इसको हम यहाँ से ओपन कर लेते हैं। ओपन करते हैं पहले इसको। ये रहा, इससे मैंने ये निकाल दिया, ये देखिए। और यहाँ पे जो है इसका यूज़र मैनुअल है एक मेरे पास में, जिसमें जो है कैसे इसको यूज़ करना है, सारी डिटेल्स इसमें लिखी हुई है। तो इसको हम साइड में रख देते हैं। और ये रहा इसका वारंटी कार्ड, है ये, तो इसको भी मैं साइड में रख देता हूँ। और ये इसका जो है एक कवर है, जो काफ़ी अच्छा लग रहा है देखने में। और इसके अंदर जो है एक ये है, इसमें जो है एक बैटरी लगी हुई है, और इसमें जो है एक आपको जैक मिलेगा, जो आप कैमरा से इसको कनेक्ट करेंगे। मैं इसको ओपन कर रहा हूँ, ये देखिए। इसमें एक बैटरी लगी हुई है, एक बैटरी है जो अभी हम माइक्रोफोन में लगाएंगे। और ये है कॉलर क्लिप, जो है कॉलर में जो है आप इसको लगा सकते हैं, ये क्लिप है। और ये है एक जैक है, जो आप एम्पलीफायर वगैरह यूज़ करेंगे, और जब आप कैमरा वगैरह यूज़ करेंगे तो उस टाइम पे जो है आप इसका यूज़ कर सकते हैं। अब हम फिलहाल जो है अपना फाइनल जो माइक्रोफोन है, इसको हम बाहर निकालते हैं। और साथ में एक ये भी आपको मिलेगा, एक ये मिलेगा आपको सिलिका जेल। और ये रहा हमारा फाइनल माइक्रोफोन बोया का। इसका जो लेंथ है दोस्तों, ये है 20 मीटर का। और 20 मीटर का लेंथ होने के कारण से आप डिस्टेंस पे भी जो है वीडियो को शूट कर सकते हैं। अभी जो है मैं फ़िलहाल अपने कैमरे से रिकॉर्ड कर रहा हूँ, तो जो है आपको जो ऑडियो मिल रही है कैमरे के थ्रू मिल रही है। जब हम इसको अभी लगाएंगे तो आपको डायरेक्ट जो है इससे मैं ऑडियो को एक टेस्ट करके दिखाऊंगा। और यहाँ पे देखिए, ये जो है 2 मोड है यहाँ पे। अगर आप कैमरा यूज़ करना चाहते हैं तो आपको ऊपर की तरफ क्लिक करना है, और अगर आप माइक्रोफोन वगैरह एंड्रॉयड मोबाइल में अगर आप रिकॉर्ड कर रहे हैं तो नीचे की तरफ क्लिक करना पड़ेगा, ये देखिए। और यहाँ पे जो है इसको जब आप इसको खोलेंगे तो यहाँ पे बैटरी लगाने का एक ऑप्शन है, जहाँ पे आप जो है बैटरी को लगा सकते हैं। यहाँ पे जो है आप अपने जो आपको बैटरी दिया गया है, ये वाला बैटरी, इसको आप इसमें लगाएंगे।
ये रहा बैटरी, इसको मैं यहाँ पे लगा देता हूँ। ये इसका बैंड है जो बैकग्राउंड नॉइज़ को जो है रिड्यूस करने का काम करता है। तो इसको जो है आप यहाँ पे लगा सकते हैं, बहुत आराम से लगाना है आपको। ये मैंने इसको लगा दिया है और ये जो क्लिप दिया गया है कॉलर के लिए, इसको भी मैं यहाँ पे लगा देता हूँ। ऐसे इसको आप जो है कॉलर पे लगा सकते हैं। और एक चीज़ मैं आपको दोस्तों बता दूं कि ये जो केबल है, ये जो मैंने माइक्रोफोन मंगाया है, ये माइक्रोफोन आपके मोबाइल का जो इनबिल्ट कैमरा का जो ऐप होता है उससे जो है ऑडियो रिकॉर्ड नहीं हो पाएगा। तो उसके लिए मैं रिकमेंड ये करूँगा कि आप जो है गूगल प्ले स्टोर से ओपन कैमरा जो है इसका एक ऐप डाउनलोड कर लें। वैसे डाउनलोड का लिंक मैं वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, जिस लिंक को फॉलो करते हुए जो है आप इजीली जो है ओपन कैमरा सॉफ्टवेयर को डाउनलोड कर पाएंगे। तो फिलहाल जो है अभी मैं इसको यहाँ स्टॉप करता हूँ और अगला जो आप साउंड सुनेंगे वो आप जो है डायरेक्ट इस माइक्रोफोन के द्वारा सुनेंगे। तो दोस्तों अब जो आप साउंड सुन पा रहे हैं वो मैंने अभी कॉलर में मैंने अपना माइक लगा लिया है। तो इस माइक के थ्रू जो है आप साउंड को सुन पा रहे होंगे। दोस्तों आपको मैं तरीका बता देता हूँ। आपको जो है पहले तो ये सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना है ओपन कैमरा, उसके बाद में सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद में आप वीडियो में जाएंगे, वीडियो सेटिंग में। वीडियो सेटिंग में जाने के बाद में आपको जाना है ऑडियो सोर्स में, और ऑडियो सोर्स में जाने के बाद में आपको जो है एक्सटर्नल माइक को सिलेक्ट करना है। जैसे ही आप एक्सटर्नल माइक को सिलेक्ट करेंगे तो जो आपने ये वाला माइक आपने अलग से लगा रखा है एक्सटर्नल, ये कनेक्ट हो जाएगा और इजीली जो है आप इस माइक के थ्रू से जो है आवाज़ को रिकॉर्ड कर पाएंगे। मैं आपको थोड़ा सा एक्सपेरिमेंट करके दिखा रहा हूँ। मैं इस माइक्रोफोन को नज़दीक ला रहा हूँ और अब जो आप मेरी आवाज़ को सुन पा रहे हैं, बिल्कुल मैंने यहाँ पे अपने माउथ के पास में रखा हुआ है। तो अब जो आपको आवाज़ मिल रही होगी इससे आप कंपेयर कर सकते हैं। थोड़ा सा मैं इसको दूर कर रहा हूँ, अब इसका साउंड आप सुन के एक बार देख सकते हैं। तो और ये जो है चूंकि ये 20 मीटर इसका वायर है, तो मैं थोड़ा सा दूर जाके आपको दिखाता हूँ कि दूर जाने के बाद में भी इजीली जो है आप वीडियो को कैसे शूट कर पाते हैं। ये देखिए मैं काफ़ी दूर जा रहा हूँ अपने कैमरे से और साउंड जो है इसी केबल के थ्रू जो है, इसी माइक्रोफोन के थ्रू जो है रिकॉर्ड हो रही है। तो आप सुन पा रहे होंगे इस साउंड को और उम्मीद करता हूं दोस्तों कि ये साउंड आपके लिए काफ़ी अच्छा लग रहा होगा। क्योंकि पहले जब हम वीडियोस बनाते थे तो साउंड की काफ़ी प्रॉब्लम्स होती थी और इस साउंड के द्वारा जो है आप मेरे ऑडियो को अच्छे से सुन पाएंगे, अच्छी क्वालिटी में आप उसको सुन पाएंगे। तो एक बार जो है आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा दोस्तों कि ये माइक्रोफोन आपको कैसा लगा। अगर आप भी इस माइक्रोफोन को परचेज करना चाहते हैं, लेना चाहते हैं, तो वीडियो के नीचे जो है डिस्क्रिप्शन में मैं इसका लिंक दे दूंगा। लगभग जो है 850 रुपये का ये माइक्रोफोन है बोया का। तो ज़्यादा महंगा भी नहीं है, पहले तो ये काफ़ी महंगा आता था, 1500-1600 रुपये का आता था। अब ये काफ़ी सस्ता जो है आपको अमेजन पे या फ्लिपकार्ट पे आपको मिल जाएगा 850 रुपये के आसपास में। तो आइए दोस्तों जो है वीडियो को समाप्त करते हैं। तो एक नए फ्रेश वीडियो में आप लोगों के साथ फिर से मिलता हूँ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। बहुत बहुत धन्यवाद।